ଆଜ୍ଞା नमस्कार वैष्णवी ब्लॉग्स को आपको बहुत सारा स्वागत। आशा करछि आपण माने समस्त भल थे मुझे बहुत भल अच्छी। तो आज बार हूँ शनिवार। वीडियो को प्रथम शेष जाए निश्चय देखो। वीडियो भल लगे लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करूँ। तो ऑलरेडी वीडियो मुझे स्टार्ट कर सारे। आमर एपटे भात बसची आउटे कोबी आलू भजा चली। आउटे कोबीर पत्र को भी काटिकी एमती धोईकी रखी। कोबी पत्र भजा हम इतने लुण हलदी देदेवा फास्ट। आउटे लुण हलदी दे स्वाद अनुसार लुण गोड़े नवा गोड़े देवा। आउटे भाजिकी रखी एपटे कोबी आलू भजा हो गला बाहर भी कर प्लांट को मुझे खाली एपट सेपट कर चिरस्थायी करके रखे मुझे जानी पारे एक्चुअली मैंने ईशान्य कोण कौटा से दक्षिण पूर्व कोण रक्षा रखे देखिए एपट से गछ को मुझे एपट सेपट कर कारण है प्लांट को मुझे स्थिर करके रखी पारे कहीं ये तो सहज चेर पर्यंत आसीनी। तापर यार डायरेक्ट सनलाइट भी एक पड़ा कथा नुह। तो से मत गोटे टे माने सनलाइट आसुव आटे अंधारिया होमती गोटे जगह खोजा पड़े से एपट सेपट करपटे शाग को भी एमती सीझे बाहर कर देटा भाजवा शुखला लंका फुटन रसुण छेचा ये कोबी आलू रोषे करने मसला रेडी करवा। अदा और रसुण दे शुखला लंका दवा छोट छोट 4 घंटा शुखला लंका अल्प टिके मसला देती मैंने सॉरी रसुण टिके अदा टिके आउ गोटे टमाटो दे ग्राइंड करदे। तो आमर मसला भी रेडी होगा। ए पियाजटा को काटिदेवा। सब पियाज काटी पचेकी
କୋବି ଆଉ ଆଳୁ ଦେଇଦେବା ଏଥିରେ। ତ ଏବେ ମୋର ରୋଷେଇ ସବୁ ସରିଗଲା। ଆଉ ଭାବୁଥିଲି ଏତେ ଚୁପଚାପ ମାହୋଲ କ'ଣ ପାଇଁ, କାହିଁକିନା ମୋ ଧନୀ ଏବେ ନାହିଁ, ତା ପାଟି ଶୁଭୁନି, ସେ ଟିକେ ବୁଲିବା ପାଇଁ ଯାଇଛି। ନହେଲେ କେତେବେଳେ କେତେ ଚିତ୍କାର କରିସାରନ୍ତାନି, ଏଇଟା ଦିଅ ନିଅ। ଆଉ ଧନୀ ନାହିଁ ତ ମୁଁ ଭାବିଲି ମୁଁ ଟିକେ ସାଇଲେଣ୍ଟଲି ଆଜି ଟିକେ ବ୍ଲଗ୍ ବନେଇବା। ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ବି କିଛି କଥାବାର୍ତ୍ତା ନ କରିକି ସେମିତି ଧୀରେ ସ୍ଥିରେ ପୁରା ଚୁପଚାପ କରିକି ସବୁ ଯାକ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ଦେଇଛି। ତ ଚାଲ ଧନୀ ଆସିଲା ପରେ କ'ଣ କହୁ।